ये वीडियो सीतामढ़ी का है, जहां छत पर लड़की झूम झूम कर बारिश का आनंद ले रही थी और उसकी सहेली उसका वीडियो बना रही थी। तभी अचानक आसमान से बिजली गिरी। तेज गड़गड़ाहट के साथ जैसे ही वज्रपात हुआ, लड़की सानिया कुमारी जान बचाकर भागती है। सोशल मीडिया पर यह वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। संयोग रहा कि सानिया से कुछ दूरी पर ठनका गिरा, अन्यथा अनहोनी हो जाती। ऊपर वाले ने उसे बाल बाल बचा लिया। अब शायद कि वह बरसात में रील बनाने की सोचेगी भी। आपसे अनुरोध है कि आप भी ऐसी गलती ना करें।